यूट्यूब चैनल में आप सभी को एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में आपके जो बेल्ट्रॉन डाटा एंट्री ऑपरेटर व स्टेनो और प्रोग्रामर जिनके भी सभी के रिप्लाई है, मैं कमेंट देखता हूं, कमेंट में किसी का रिप्लाई हो पाता है मैं वीडियो में बताता हूं। तो यहां पर आपको बता देता हूं कि जो बेल्ट्रॉन यानी कि बिहार की जो संस्था है बेल्ट्रॉन, तो वहां पे डाटा एंट्री ऑपरेटर, प्रोग्रामर, स्टेनो ये भर्ती आती, पहले आती थी। वहां पर जो भर्ती अब 4 नंबर की है, जो ग्रुप डी की भर्ती है, वो नहीं आती है। तो दोस्तों उसके लेकर काफ़ी सारे मैंने वीडियो बनाए कि अब भर्तियां ओनली डाटा एंट्री, प्रोग्रामर, स्टेनो की भर्ती आती है, बाकी और कोई वहाँ बेल्ट्रॉन में भर्ती नहीं आती है। तो यहाँ पे रीटाइपिंग को लेके बात चली। रीटाइपिंग क्या होता है? यानी कि दोबारा एग्जाम। जैसे आपका ऑनलाइन टेस्ट क्वालिफाई होगा, फिर आपका टाइपिंग होगा और टाइपिंग में आप फेल हो जाते हो। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट 7,000 के आसपास जो कैंडिडेट पास कर पाए हैं, लेकिन पहले रीटाइपिंग होता था, 1 नहीं 2 बार नहीं 3-3 बार रीटाइपिंग टेस्ट होता था बेल्ट्रॉन बिहार के अंदर। लेकिन अब क्या है, स्टूडेंटों की जो संख्या है जो पास करते हैं वो ज़्यादा हो चुकी है। तो अब मैं अपने अनुभव के हिसाब से यह देखकर बता सकता हूं 100% रीटाइपिंग नहीं हो सकता है। देखिए गारंटी मैं अपने अनुभव से बता रहा हूं। अब जो फिलहाल देख रहा हूं कंडीशन, डाटा एंट्री ऑपरेटर क्वालिफाई करते हैं। देखिए प्रोग्रामर का रजिस्ट्रेशन हो गया था, देखिए डाटा एंट्री का रजिस्ट्रेशन होना भी बड़ी मुश्किल की बात है। और स्टेनो का एग्ज़ाम जो आया था वो पोस्टपोन्ड हो गया, उसका भी कुछ कहा नहीं जा सकता 3-4 महीनों को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पे रीटाइपिंग टेस्ट, ना ही आपका रीटाइपिंग टेस्ट होगा, ना ही आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा। तो आपको राय देता हूँ, सुझाव देता हूँ, आप तैयारी कीजिए पार्टिसिपेट करने के लिए जब आगे भर्ती आएगी। वीडियो के नीचे हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, उसको आप ज्वाइन कीजिएगा। और साथ में स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारा टेलीग्राम आईडी @wifi001, जिससे आप हमसे बातचीत कर सकते हो। अगर आपके पास कोई नोटिफिकेशन आता है जॉब के रिगार्डिंग, बेल्ट्रॉन के रिगार्डिंग, तो आप हमें हमारे टेलीग्राम आईडी पे भेज सकते हो या कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप संतुष्ट रहे होंगे और तैयारी कीजिए। बेल्ट्रॉन में किसी भी दलाल को पैसा नहीं देना है। बेल्ट्रॉन एक बड़ी अच्छी गवर्नमेंट संस्था है। अगर आप बेल्ट्रॉन के माध्यम से लगते हो तो कोई आपको हटा नहीं सकता है। ये जो वहाँ की आपकी 58 साल या 60 साल जो भी है, अगर आप सही तरीके से काम करते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।